तो यहाँ पे लिखा है माइक्रोफोन। तो दोस्तों आपकी जो वॉइस रिकॉर्डिंग है वो आपकी ऑफ है। यहाँ पे लिखा है डोंट अलाउ, आपको इसे अलाउ कर देना है। अब आपकी जो वॉइस है ना वो आसानी से कैच पर स्नैपचैट पर वीडियो बनाने के बाद अगर आपकी वीडियो में भी आवाज़ नहीं आ पा रही है, उसमें साउंड की प्रॉब्लम आ रही है, आपको आवाज़ सुनाई ही नहीं दे पा रही है, तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि एक सेटिंग ऐसी होती है जो आपने उसे ऑफ करके रख रखी है। अगर आप उसे ऑन कर देते हो तो आपकी जो वीडियो की साउंड है ना वो आप आसानी से सुन पाओगे। तो चलिए दोस्तों मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। वीडियो बहुत ही छोटी होने वाली है, तो मैं आपको लेकर चलता हूँ अपने। सबसे पहले दोस्तों आप यहाँ पे देखिए करना है, आपके कोने में एक ऑप्शन मिलता है प्रोफाइल का, आपको वो क्लिक कर लेना है। जैसे दोस्तों आप इसमें क्लिक करोगे यहाँ पे देख सकते हैं जैसे कि आपका कोई भी वीडियो को एक्सपोर्ट किया है अपने काइनमास्टर से, सेटिंग पे यहाँ से और यहाँ पे आप जैसे कि आपको मैं दिखा देता हूँ आ जाएगा सारा। तो दोस्तों यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन का जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों एचडी का एक ऑप्शन आ रहा है और एक आ रहा है एचडी का और एक आ रहा है। दोस्तों जैसे आप साउंड पे क्लिक करोगे अब दोस्तों जिसने एचडी का ऑप्शन से क्लिक किया हो, जैसे कि ब्लूटूथ की अपनी वीडियो को सेव किया हो काइनमास्टर से, क्योंकि दोस्तों सेटिंग होती है स्नैपचैट की जो आपकी इस प्रॉब्लम को देखने जिसने एचडी के ऑप्शन से दोस्तों आपको देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन था और यहाँ पे एचडी के ऑप्शन से क्लिक किया हो डाउनलोड किया हो तो उसको एचडी का ऑप्शन नजर आ जाएगा। तो दोस्तों इससे दोस्तों अब आपकी जो भी वीडियो में साउंड वगैरह होते हैं ना जो नहीं आ पा रहे थे वे यहाँ से आ जाते हैं। अगर 50% लोगों के नहीं आ पाते तो आपको मैं एक प्रॉब्लम और बता दूं किस तरीके से सॉल्यूशन होता है। उसके लिए दोस्तों आपको अपनी स्नैपचैट पर कुछ देर के लिए दबा के रखना है, लॉन्ग प्रेस करके रखना है। इसका रीजन ये मिलता है इसका ऑप्शन आप एचडी में इसे चला सकते हो। ऐसे क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पे परमिशन का ऑप्शन मिलता है, आपको परमिशन पे क्लिक करने में आपकी वीडियो को यूज कर पाएगा। अब ये मेरी वीडियो चल रही है ना तो मेरे जैसे दोस्तों परमिशन पे क्लिक करोगे अब यहाँ से आपको अपने माइक्रोफोन की परमिशन देनी होती है क्योंकि किसी की वो ऑफ रहती है। जैसे कि अब दोस्तों मैं आपको दिखाता हूं, जैसे कि मेरे यहाँ पे ऑफ है, यहाँ पे सब मेरी परमिशन अलाउ है, वीडियो को क्वालिटी दो बच लग जाता है। तो यहाँ पे लिखा है माइक्रोफोन कैसी है। दोस्तों आपकी जो वॉइस रिकॉर्डिंग है अगर आपकी ऑफ है, यहाँ पे लिखा है डोंट अलाउ, वीडियो को लेकर अलाउ कर देना है। अब आपकी जो वॉइस है ना वो आसानी से कैच पर कर पाएगी आपकी स्नैपचैट। और दोस्तों दूसरा ऑप्शन मिलता है आपको फोटो एंड वीडियो का, आपको इसे भी अलाउ कर देना। अब दोस्तों अगर आप कोई वीडियो बनाओगे ना अब आपकी जो साउंड है वो आसानी से हो पाएगी। उसके बाद दोस्तों एक ऑप्शन फिर से कर लेना, आपको फोर्स स्टॉप का ऑप्शन मिलता है, आपको उस पर क्लिक करके यहाँ से इसे फोर्स स्टॉप कर लेना। अब दोस्तों जो भी आपकी स्नैपचैट में वायरस हो गया ना वह यहाँ से खत्म हो चुके हैं। अब दोस्तों आप वीडियो बना के देखिए आपकी प्रॉब्लम सॉल्यूशन निकल चुका है। अब आप आसानी से अपनी वीडियो में आवाज़ सुन पाएंगे। तो दोस्तों जिसकी प्रॉब्लम सॉल्यूशन निकल जाएगा ना वो कमेंट करके जरूर चले जाना, क्योंकि दूसरे लोग वीडियो तब देखते हैं जब कमेंट पढ़ते हैं। तो जिनको अच्छी कमेंट लगेगी वो वीडियो को जरूर देख के जाएगा। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।